ट्रेन नंबर 72 से इमरान अहमद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जा रहे हैं काला फटाई मोड़ की तरफ, जहाँ से हम किसी ट्रेन की चर्चा करेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे इस वक्त हम यादगार ब्रिज पे रुके थे, तो मौसम ने अचानक खुशगवारी की तरफ करवट ली है और मौसम एकदम से आज बेहतर हो गया। आज 19 जुलाई सन 2024 है। आज जुम्मा तो मुबारक का दिन है, जुम्मा आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। तो ये पीछे आप देख रहे हैं मीनार पाकिस्तान वाजपेयी मस्जिद। तो अभी कुछ ही देर में हम जाएंगे काला फटाई और वहाँ से कोई शाम की ट्रेन जो भी अवेलेबल हुई उसकी वीडियो बना के आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए। देखो दोस्तों, हम इस वक्त दरियाए रावी के ब्रिज पे पहुंच चुके हैं। ये आपके बिल्कुल पीछे चौथा ब्रिज तैयार हो रहा है दरियाए रावी का, ट्रैफिक की रवानी में खलल की वजह से। यहाँ पे बहुत ज्यादा ट्रैफिक है। पिंडी के लिए, फैसलाबाद के लिए, मियाँ वाली के लिए यही ब्रिज इस्तेमाल होता है। तो ये आपके बिल्कुल सामने देखिए। और गाइस नीचे देखें, ये चौथा ब्रिज बनाया गया है और ये बड़ा चौड़ा ब्रिज है। शायद मेट्रो के दोनों तरफ को यहाँ पे कन्वर्ट कर दिया जाए और ये ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाए। ये रावी का पानी भी आप देख रहे हैं, इस वजह से पूरे जोड़न पे है। बरसात का मौसम है, इन दिनों में वैसे भी सैलाब वगैरह आए होते हैं, लेकिन अल्लाह ना करे इस साल कोई ऐसी हंगामी सूरत हाल पैदा हो, ये अपने मामूल के मुताबिक ही बहता रहे और किसी का कोई जानी माली नुकसान ना हो। बोल दिए।